कैसा लगा? बढ़ गया I was going to my work and seen that a truck had an accident at Hussaini Mall. No casualties, but there are accident can number around. No, right. So it hit this. Okay. So no guys, fell here. So the local volunteers are here to help. Okay, so there was accident because of course brake fail. बेस्ट वे टू इंटरव्यू दे दे आप भी आपका है ये आप थे इस पे हाँ ये हमारी गाड़ी है ओके तो क्या हुआ है जो ये एक्सीडेंट हुआ ये ब्रेक फेल हो गई थी गाड़ी की अच्छा कोई डेथ वगैरह कोई वैसा कोई नहीं चले शुक्र है भाई भी थे इसमें हाँ चले वो ऐसा होता है लेकिन जानी नुकसान ना हो वो बड़ी बात होती है बिल्कुल तो चाइना से माल ला रहे थे बॉर्डर से लाए थे तो ये कब हुई है एक्सीडेंट ये रात को हुई है तो यहाँ पे कोई इशू है आप लोगों के लिए इशू नहीं है चले वो हो बाकी ये चीज़ जो है अभी इनका प्लान यही है कि इसको कैसे किस साइड से उठाया जाए तो लोग जो है काफ़ी गैदर हो रहे हैं और जिस तरह आप देख सकते हैं बड़ा यहाँ क्या है So they have now changed on this way and they have intended to move it up it from this side and it may be stained on his tire so with the friends and volunteer they are doing this so let's see what happened with them and so we're now going to the friends of the truck drivers they are helping out to the truck que pasa en esa busca अभी जो है जग लगा के जो है
So now successfully. अच्छा कैसा है? खुश हुआ अभी? हाँ हम खुश हैं। अच्छा ये फिर मुझे दिखाना वीडियो है। चलो ये भाई जो है बहुत खुश है क्योंकि ये जो है इस ट्रक के अंदर थे। हाँ ओके ओके। हाँ जी अंकल कैसा लगा? बढ़ गया। बढ़ गया। ये बढ़ गया था लेकिन अभी जो है ट्रक स्टैंड पे है अपने और ये अंकल भी यहाँ पे जो है बिल्कुल साथ साथ थे। हाँ प्रोग्राम तो बढ़ गया। प्रोग्राम तो बढ़ गया था लेकिन अभी बचे तो जो है गाड़ी को देख रहे हैं लोग। तो बढ़ जाएगा खुद नहीं बढ़ गया। That's all. Thank you so much.